Good morning to all. I am Mohammad Naveed sir and welcome to Fazandar Junior College Bahur, Department of Sociology. Today we have to seen about the introduction to Indian society. The next point is urbanization. The urbanization is mainly divided into two parts, that is first urbanization and second urbanization. We have to discuss about first urbanization. First urbanization is also called the Harappa civilization. Because of Harappa and both cities, Mohenjo-daro is a well-developed cities for their administration and for their trade and commerce. For example, in that cities, the big roads are found. They have the second and third floor buildings. They have the good conditions bathrooms. They have the very well structured and planned cities. So that's why they are called the urbanization, first urbanization, Harappa civilization. In that, the trade and commerce centers are also occupied, and the very famous cities of the ancient period of India, Harappa and Mohenjo-daro. So that cities are called the first urbanization. Okay? Because of they have the good administration, they have the big roads, they have the second and third floor buildings, they have the good drainage system. So that's why they are called the first urbanization. Now we have to coming on the second urbanization. Second urbanization, after the calling of medieval period, the Indo-Aryan deforested are the second urbanization. That is from the 500 before century exist and 200 before century exist, the Indo-Aryan deforested are found, and that called the second urbanization. Because of Aryans are come in India, they develop the big cities in India, and that is the second urbanization. That is from the 500 BC to 200 BC, and that is developed by the Indo-Aryan deforested. In that, the Magad Empire is the base of Maurya Empire. Magad Empire prepared the base for the Maurya Empire, and in the Maurya Empire, after the 500 BC, the many of the cities are developed and many of the cities are found in the Maurya Empire. So that's why this is also the second urbanization. Okay, the Maurya Empire giving the base to the Magad Empire, giving the base to the Maurya Empire, and that is in the 500 BC. After that, many of these cities are developed in the second urbanization. Now next, that cities are developed, their cities are called the Janpath. Indo-Aryan chief cities are called the Janpath. You have to remember that the question is asked for that. Indo-Aryan chief cities are called --. You have to write in the exam Janpath. And many of the Janpath form a Mahajanpath. Many of the Janpath form a Mahajanpath. For example, we have to taking the example of Janpath and Mahajanpath. We have to see in the metro cities and cities. We have to see in that the Mumbai is a metro city. But they are formed by the many of the cities. The Dadar is different cities, Kurla is different cities, and many of the cities making them and form the metro city of Mumbai. So that's why we have to say that the many of the Janpath made to each other and they form the Mahajanpath. Okay? The cities are called the Janpath, and many of the cities are formed together, they are become the Mahajanpath. Now next is, in ancient and medieval period, there are 16 Mahajanpath. How many Janpaths are found in medieval period? Ancient and medieval period, 16 Mahajanpath. Okay, and this from Afghanistan to West Bengal and Maharashtra. That is very large area covered by this Mahajanpath. That is from the Afghanistan to West Bengal, from east west to east, and that is Maharashtra. In Maharashtra also many of the Mahajanpaths are found. So
There question is asked that the in ancient and medieval period there are dash dash Mahajanpat. How many? 16 Mahajanpat. And that is from dash dash to dash dash, Afghanistan to West Bengal. Now these cities are famous for administration and trade. These cities are famous for the administration, means the very well occupied structure and the very well facilities are available. That cities are available in the cities, that facilities and that administrations are available in Mahajanpat. That is famous for administration, and that is also famous for trade and commerce. The various types of trade are formed in the Mahajanpat, and that is from east to west. That is a very long area covered by that Mahajanpat. Okay, clear that? Now for Urdu, हिंदुस्तानी समाज का तारुफ जिसमें आज हम देखने जा रहे हैं शहरियाना. शहरियाना को दो हिस्सों में तकसीम किया गया है, पहला शहरियाना और दूसरा शहरियाना. सबसे पहले हम पहला शहरियाना देख लेते हैं. पहला शहरियाना हड़प्पा को कहा जाता है. क्यों कहा जाता है हड़प्पा को? क्योंकि हड़प्पा सबसे कदीम तहजीबों में शुमार होता है और ये शहरों के हिसाब से बसे हुए शहर थे. हड़प्पा और मोहनजोदारो ये दोनों शहर अपने इंतजामिया और तिजारत के लिए बहुत मशहूर थे. यहाँ पर बड़ी बड़ी सड़कें, बड़े बड़े घर, दो मंजिला और तीन मंजिला इमारतें. इसके अलावा यहाँ पर अच्छा गंदे पानी की निकासी, दोनों चीज़ों की यहाँ पर चीज़ें थी. अच्छे पानी की भी निकासी और गंदे पानी की निकासी के भी इंतज़ाम थे. और तिजारत के लिए भी ये मराकिस थे. यहाँ पर तिजारत भी बहुत बड़े पैमाने पर की जाती थी, इसलिए इन शहरों को पहला शहरियाना कहा जाता है. सबसे पहले शहरों में इनका शुमार होता है, इसलिए इन्हें नाम दिया गया पहला शहरियाना. हड़प्पा आप अच्छी तरह से याद रखेंगे कि पहला शहरियाना है. क्यों है? क्योंकि यहाँ पर इंतज़ामिया और तिजारत के लोग बहुत ज़्यादा तौर पर थे और इंतज़ामिया बहुत अच्छा था. बड़ी बड़ी सड़कें थी, इसके अलावा दो मंजिला तीन मंजिला इमारतें थी. इसके अलावा यहाँ पर बड़े बड़े गुसलखाने पाए गए हैं और इसके साथ साथ अच्छे पानी की निकासी की भी नालियाँ बनी हुई थी और गंदे पानी की निकासी की भी नालियाँ बनी हुई थी. तमाम तरह के इंतज़ाम जिस तरह शहरों में होते हैं, वो तमाम इंतज़ाम इन शहरों में थे, इसीलिए इन्हें कहा जाता है पहला शहरियाना. अब आते हैं हम दूसरे शहरियाना की तरफ. दूसरा शहरियाना ये जो है ये हिंदू आर्याई लोगों की वजह से बना. हिंदू यहाँ के रहने वाले थे. आर्याओं की जब आमद हुई तो उन्होंने शहरों को बसाना शुरू किया जो था 500 कब्ल मसीह से 200 कब्ल मसीह तक. जो दूसरा शहरियाना है इसे पाया जाता है 500 कब्ल मसीह से 200 कब्ल मसीह तक. बसाया कि इन्होंने हिंदू आर्याई दोनों लोगों ने मिलकर इसे बसाना शुरू किया और इसीलिए क्योंकि यहाँ पर बहुत बड़े बड़े शहर वाक़ हो गए थे, इस वजह से इसे दूसरा शहरियाना कहा जाता है. इसके बाद मगध जो सल्तनत थी, इन्होंने तख्ता या जिसे कहेंगे हम बेस बनाना शुरू किया मौर्या सल्तनत का. मगध सल्तनत ने मौर्य सल्तनत का तख्ता बनाना शुरू किया और जिसकी वजह से
जिसकी वजह से बहुत आसानी से मौर्या सल्तनत बड़े बड़े शहर बनाने में कामयाब हो सकी। इसके बाद देख सकते हैं हम कि इंडो आर्याई जो बड़े बड़े शहर थे इन्हें कहा जाता था जनपद। हिंदू आर्याई शहरों को हिंदू आर्याई शहरों को जनपद कहा जाता था। आपको सवाल पूछा जा सकता है इम्तिहान में कि हिंदू आर्याई शहरों को डैश डैश कहा जाता था, आपको बताते आना चाहिए कि हिंदू आर्याई शहरों को जनपद कहा जाता था। और इस तरह के बहुत सारे जनपद से मिलकर महाजनपद बनती थी, उन्हें क्या कहा जाता था, महाजनपद। बहुत सारे जनपद से मिलकर महाजनपद बनती थी। जैसे मिसाल के तौर पर हम देख सकते हैं कि मुंबई शहर हमारा मेट्रो सिटी है, बहुत बड़ा सिटी है, लेकिन वो भी छोटे छोटे शहरों से मिलकर बहुत बड़ा शहर बनता है। जैसे दादर एक अलग शहर है, कुर्ला एक अलग शहर है, सीएसटी एक अलग शहर है, और इन तमाम शहरों से मिलकर एक बहुत बड़ा शहर बनता है मुंबई शहर। तो वैसे ही छोटे छोटे जनपद से मिलकर बड़ा जो बनता था उसे कहते थे महाजनपद। ये सवाल भी आपको पूछा जा सकता है कि बहुत सारे जनपद से मिलकर डैश डैश बनता था, क्या बनता था, महाजनपद। अब दौरेवस्था में ऐसे 16 महाजनपद थे, कितने, 16 16 महाजनपद पाए जाते थे जो अफगानिस्तान से लेकर पश्चिम बंगाल तक फैले हुए थे, वेस्ट बंगाल तक फैले हुए थे, और महाराष्ट्र में भी इनके कुछ महाजनपद पाए गए हैं। तो हमें सवाल आ सकता है कि दौरे वस्ता में या दौरे कदीम में कितने महाजनपद पाए जाते थे, 16 महाजनपद पाए जाते थे, और ये कहाँ से कहाँ तक फैले हुए थे, ये अफगानिस्तान से वेस्ट बंगाल तक और महाराष्ट्र के इलाकों में फैले हुए थे। और ये जो शहर थे ये किस लिए मशहूर थे, उनके इंतज़ामिया और तिजारत के लिए। यानी इंतज़ामिया यानी यहाँ पर अच्छी सड़कें थी, रहने के लिए लोगों को अच्छे घरों का इस्तेमाल था, उसके अलावा यहाँ पर पानी की फराहमी बहुत आसानी से थी, गंदे पानी की निकासी की नालियाँ बनी हुई थी, ये तमाम सहूलियात यहाँ पर थी, और उसके अलावा यहाँ पर तिजारत जो है बड़े पैमाने पर की जाती थी, इसीलिए ये शहर ज़्यादातर मशहूर थे उनके इंतज़ामिया और उनकी तिजारत के लिए। और ये शहर मशरिक से लेके मगरिब तक फैले हुए थे, बहुत 16 बड़े बड़े शहर बहुत बड़ी बात है, इसलिए ये जो शहर थे ये मशरिक से लेके मगरिब तक फैले हुए थे। मशरिक से मगरिब तक फैले हुए थे, ठीक है, इतना मुकम्मल करते हैं नौ फॉर मराठी। अपन आधीच आपले घटकाची सुरुवात केली होती भारतीय समाजाचा परिचय, त्याच्यामध्ये आज आपल्याला जे बघायचं आहे ते आहे शहरीकरण। शहरीकरण हे दोन भागामध्ये विभागला गेलेलं आहे, ते आहे प्रथम शहरीकरण व द्वितीय शहरीकरण, ते आपल्याला बघायचं आहे पहिला प्रथम शहरीकरण।
प्रथम शहरीकरण है हड़प्पा, हड़प्पा संस्कृतीला प्रथम शहरीकरण असा म्हणता येईल। कशासाठी? के हड़प्पा जे होते ते शहरांसारखे बसलेले होते। हड़प्पा आणि मोहनजोदारो हे असे शहर होते जे आपल्या शहरामध्ये आज जे सोई सुविधा आहे ते सोई सुविधा त्या भागाचे हड़प्पा आणि मोहनजोदारो या दोन शहरांमध्ये त्याची सुविधा होती। जसे चालण्यासाठी मोठे मोठे रस्ते होते, व्यापारासाठी खूप बड़े बड़े मार्केटे उभारलेले होते, त्याच्यासाठी गटारीचा सिस्टम त्यांच्या शहरांमध्ये होता आणि दोन मंजिला व तीन मंजिला इमारते त्यांच्या शहरांमध्ये होते। तर त्यासाठी आपणला आपल्याला म्हणता येईल की हड़प्पा जे होती ते पहिले प्रथम शहरीकरण व पहिले शहरीकरण होते। कारण काय? तिथे तिथी सोय सुविधा आणि तिथे त्याच्या व्यापारासाठी सोय सुविधा उपलब्ध होती। त्याच्यानंतर आपल्याला बघायचं आहे द्वितीय शहरीकरण। द्वितीय शहरीकरण आपल्याला हिंदू आर्यन याला म्हणता येईल। हे जे होता ते 500 ईसा पूर्व ते दोनशे ईसा पूर्व या कालावधी में होते आता अपन बोलू शकता के द्वितीय शहरीकरण जे होता ते हिंदू आर्यन याला या कालावधीला आपल्याला म्हणता येईल द्वितीय शहरीकरण। आणि हे जे त्याची कालावधी दिलेली आहे ते आहे 500 ईसा पूर्व ते 200 ईसा पूर्व। आता त्याच्यानंतर मगध साम्राज्य होता त्यांनी मौर्य साम्राज्याचा पाया रचण्यासाठी खूप मदत केली। मगध साम्राज्य जे होता त्यांनी मौर्य साम्राज्य याचा पाया रचण्यासाठी खूप मदत केली आणि त्याचा पाया रचला गेला आणि ते होता 500 ईसा पूर्व मध्ये। त्या अनुसंधातून आपण बोलता येईल की शहरीकरणाची खूप विस्तार झाले। त्याच्यानंतर आपण बोलू शकता की हिंदू आर्यन जे होते जे शहरे होते जे नगर होते त्यांना जनपद असा म्हणायचे। त्या वेळचे लोक आपल्याला ते आपण जसं सिटी म्हणतात शहर म्हणतात व नगर म्हणतात ते त्या वेळाचे लोक असे बड़े बड़े शहरांना काय म्हणायचे जनपद म्हणायचे। जनपद म्हणायचे। तर असे जे शहरे होते जे नगर होते ते त्या हिंदू आर्यन लोक त्यांना काय म्हणायचे जनपद। आणि असे खूप जनपद मिळून काय बनायचा महाजनपद बनायचा। असे खूप जनपद मिळून काय बनायचं महाजनपद। जसं उदाहरणासाठी आपण बघू शकता की आपलं जे मुंबई शहर आहे मुंबई नगर आहे ते कसं आहे मेट्रो सिटी आपण त्याला म्हणतात।
है ना, महानगरे म्हणता आपण त्याला, महानगर। तर महानगर कसे म्हणतो, नगर म्हणून महानगर बनतो। तर तसंच ते जनपद वरून महाजनपद, छोटे छोटे शहरे आहे, कुर्ला, दादर, CST, हे नगर मिळून काय बनलेला आहे, आपला महानगर बनलेला आहे, मेट्रो सिटी बनलेला आहे। तर तसंच ते छोटे छोटे जनपद मिळून काय बनायचा, महाजनपद बनायचा। आणि ते महाजनपद किती होते आपल्या भारतामध्ये, ते प्राचीन आणि मध्ययुगीन काळामध्ये आपल्या भारतामध्ये 16 महाजनपदा होते। आपल्याला प्रश्न येईल की मध्ययुगीन आणि प्राचीन काळामध्ये किती जनपद महाजनपद होती, तर आपल्याला बोलता येणार के 16 महाजनपद होती। आणि ते कुठून पासून कुठेपर्यंत होते, तर आपल्याला बोलता येईल की ते अफगाणिस्तान पासून पश्चिम बंगाल इथेपर्यंत होते, आणि महाराष्ट्रामध्ये पण काही महाजनपदे होती। तर हे लक्षात ठेवा की आपल्या भारतामध्ये मध्ययुगीन आणि प्राचीन काळामध्ये 16 महाजनपद होती, आणि ते अफगाणिस्तान ते वेस्ट बंगाल व पश्चिम बंगाल आणि महाराष्ट्र हे राज्यामध्ये होती। हे महाजनपद जे होती ते त्यांच्या प्रशासन आणि व्यापार यासाठी खूप अस्तित्वात आली। ते प्रशासन तिथे खूप चांगल्या पद्धतीचा होता, तिथे शहरांसाठी सोयीसुविधा खूप आरामात उपलब्ध होती, आणि प्रशासन खूप चांगला होता। ते त्यांची सोय देण्याचे कार्य ते महाजनपद करायचे, आणि त्याच्यानंतर तिथे व्यापारचा खूप मोठा एक शहर बनलेले होते। ते व्यापार ते मोठ्या पद्धतीने त्या शहरामध्ये व्हायचा, तर त्यासाठी ते पण आपण बोलता येईल की त्या फेमस होते। आणि त्याच्यानंतर हे जे महाजनपद होते ते पश्चिमपासून पूरब पश्चिमपासून पूरबपर्यंत हे शहर खूप मोठे मोठे शहर पसरलेले होते। तर हे आपला झाला शहरीकरण। तर इथेच आपण संपत आहोत। धन्यवाद।